रेगिस्तान के किनारे एक रंगीन चिड़िया और उसका बच्चा मिलकर टहनियाँ और पानी जुटाकर अपना छोटा सा घर बनाते थे। कुछ दिनों बाद उनका घोंसला तैयार हो गया। एक दिन माँ चिड़िया खाना लेने गई और बच्चा अंदर सो रहा था। तभी कुछ शरारती लंगूर आए और मजाक मजाक में घोंसला तोड़ने लगे। एक भारी डाल गिरकर बच्चे पर आ पड़ी। माँ जब लौटी तो अपने घायल बच्चे को देखकर रो पड़ी। उसे लगा जैसे उसकी मेहनत और प्यार की किसी ने कद्र ही नहीं की।